हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बैंगन आलू की सूखी सब्जी। यहाँ पर मैंने डाला मस्टर्ड ऑयल, 1 टीस्पून राई, 2 हरी मिर्च, 1 चुटकी हींग। अब मैंने ऐड किया 2 कटे हुए आलू। इसे कवर करके हम 2 मिनट तक कुक करेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बैंगन, 1 टेबल स्पून कद्दूकस किया हुआ लहसुन, स्वाद अनुसार नमक। अब इसे हम 1 मिनट तक कुक करेंगे। बैंगन भी सॉफ्ट हो चुका है। इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे और 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर। सब्जी बनकर तैयार है। इसमें हम